नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल फैक्ट्स हिंदी में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं खांसी का इलाज, गले में दर्द यदि आपको हो रहा है तो उसका इलाज। इसके अलावा यदि आपके गले के टॉन्सिल्स बढ़ गए हैं, आपको गले में खराश हो रही है, आप ठीक से बोल नहीं पा रहे हैं, तो इन सभी चीज़ों का इलाज हम आपको एक नुस्खे के द्वारा बताएंगे। दोस्तों, इस नुस्खे के बारे में बताने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो की सबसे पहली नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, आजकल जिसे देखो खांसी की समस्या होती रहती है। कई बार मौसम के बदलाव की वजह से, कई बार ठंडी चीज़ों के सेवन कर लेने की वजह से, या कई बार पसीने में पानी पीने आदि कई कारणों से खांसी की समस्या हो जाती है, जिसकी वजह से आपके गले में दर्द होता है, आपके गले के टॉन्सिल्स बढ़ जाते हैं और ऐसी कई सारी समस्याएं उत्पन्न होती हैं। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन नुस्खा लेकर आए हैं जिससे आपके गले की खांसी को आप एकदम से दूर कर पाएंगे और इससे आपके गले में बहुत अधिक आराम भी मिलेगा। दोस्तों, खांसी का समय पर इलाज करना बहुत आवश्यक है, क्योंकि इसकी वजह से यदि समय पर इलाज नहीं किया गया तो ये किसी और बीमारी का रूप भी ले सकती है और आपको ये समस्या बहुत ज़्यादा भी हो सकती है। इससे आपकी आवाज़ ख़राब भी हो सकती है। तो दोस्तों, आज जो हम आपके लिए नुस्खा लेकर आए हैं उस नुस्खे के लिए आपको दो चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहली चीज़ है आधा कटा हुआ नींबू। इसके साथ ही आपको चाहिए नमक और आखिरी चीज़ जो आपको चाहिए वो है काली मिर्च का पाउडर। तो दोस्तों, इन तीनों चीज़ों से हम आपके लिए एक खांसी के लिए, आपके गले में दर्द के लिए एक नुस्खा तैयार करने वाले हैं। अब आपको करना ये है कि आपको ये जो नींबू है इस पर लगभग एक चुटकी नमक इस तरह से डाल लेना है और इसके साथ ही आपको लगभग एक चुटकी काली मिर्च इस नींबू में भर लेना है और इसे हल्का सा तवे पर सेक कर फिर इस नींबू को चाटने से आपकी खांसी की समस्या, आपके गले में दर्द की समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। दोस्तों, ये बहुत ही साधारण सा उपाय है और ये सभी चीज़ें आपके घरों में आसानी से उपलब्ध हो जाती हैं। तो आप इस नुस्खे का प्रयोग अपनी खांसी को दूर करने के लिए, अपने गले के दर्द को दूर करने के लिए ज़रूर करें। और अगर आपको हमारा ये नुस्खा पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट एवं शेयर ज़रूर करें। इसी तरह के कुछ रोचक तथ्यों को जानने के लिए देखते रहिए फैक्ट्स हिंदी।